दोस्तों यहाँ पे मेरा एग्ज़ाम सेंटर गया था। देखो ये बच्चा सेकंड थर्ड शिफ्ट का लाइन में लगा हुआ बैग लेने के लिए, स्मार्ट बन रहे हो। सो राइट now देख सकते हो यहाँ पे हम लोग आया था देवा महाविद्यालय, और अभी हम लोग का एग्ज़ाम खत्म हो गया है तो हम लोग जा रहे हैं। वैसे पेपर काफ़ी इजी था और एकदम सिंपल था, तो आप लोग भी दो। रेलवे का एग्ज़ाम था, यू कैन सी दिस मैनी बहुत सारे स्टूडेंट का एग्ज़ाम जा चुका है ना। और अभी हम जा रहे हैं अपने घर की तरफ। घर नहीं मतलब घूमेंगे फिरेंगे यार, मस्ती करेंगे नाउ दिस। सो गाइस देखो मेनी पीपल्स आर हेयर, ओके, एंड दिस इज़ द वेरी सिंपल थिंग।